मित्रों नमस्कार, मैं आलोक शुक्ला अपने YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं और होली की ढेर सारी शुभकामनाएं भी देता हूं। रंगों का त्योहार आपके जीवन में रंगों की बहार लेकर आए, यही कामना है। आज हम प्रसंग में भारतीय साहित्य और भारतीय संगीत में होली के कुछ रंग देखेंगे और साथ ही भारतीय चित्रकला में होली की बात भी करेंगे। हमेशा की तरह अनुरोध है कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, जिससे आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा। पहले संस्कृत साहित्य में होली की बात करते हैं। अथर्ववेद के परिशिष्ट में फाल्गुन पूर्णिमा की रात को होली मनाने का उल्लेख मिलता है, जिसे होलिका कहा गया है। वात्स्यायन के कामसूत्र में होली के दौरान रंगीन जल और रंगों के प्रयोग का विस्तृत विवरण है। कालिदास ने ऋतु संहार में वसंत के वर्णन में कहा है, मनांसि वेद्दुम सुरत प्रसंगिना वसंत योद्धा समुपागतः प्रिये द्रुमा सपुष्पा सलिलम सपदम स्त्रियः सकामा पवनम सुगंधी। अर्थात हे प्रिय, सुख के प्रति आसक्त लोगों के मन को भेदने के लिए वसंत रूपी योद्धा आ गए हैं। वृक्ष फूलों से लदे हैं, जल कमलों से भरा हुआ है और हवा में उत्तेजना है जो इच्छाओं कामनाओं की सुगंध से महक रही है। हर्षदेव द्वारा रचित संस्कृत नाटिका रत्नावली में राजा उदयन द्वारा होली मनाने का बहुत ही सुंदर वर्णन है। कहा है, भो वयस्य पश्य पश्य एता कामिन्या श्रृंगकेयी पौरजनाभिश्चन्ति। अर्थात हे मित्र, देखो स्त्रियां पिचकारियों से नगरवासियों पर रंग छिड़क रही हैं। तदैश्चर्चित तैश्चंदनैः कुसुम पंक लिलिप्तैः, जैसे उन पर चंदन छिड़का गया हो और केसर की मिट्टी लगाई गई हो। आगे बढ़ने के पहले YouTube की चैनल रागगिरी पर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लाइसेंस रीयूज अलाउड में उपलब्ध श्रावणी चौधरी का यह सुंदर होली गीत सुन लेते हैं। हिंदी साहित्य तो होली के वर्णन से भरा पड़ा है। यहां तक कि अद्वैत के कवि कबीर भी होली के माध्यम से आध्यात्मिक संदेश दे रहे हैं। तो फागुन नियरानी हो कोई पिया से मिलावे, सोई सुंदर जाको पिया को ध्यान है, सोई पिया की मनमानी खेलत फाग अंग नहीं मोड़े, सतगुरु से लिपटानी इक इक सखियां खेल घर पहुंची, इक इक कुल अरुझानी, इक इक नाम बिना बहकानी हो रही ऐंचा कानी। संसार का यह सारा क्रियाकलाप होली के धमाल की तरह है और इस खेल के समाप्त होते ही सबको अपने वास्तविक घर अर्थात ईश्वर के घर में ही जाना है। जैसे कि पद्मावत में नागमती कह रही है कि सारा संसार चांचरी गाकर होली मना रहा है, जबकि उसका अपना शरीर विरह के मारे होलिका की तरह धू धू करके जल रहा है। फाग करही सब चांचरी जोरी, मोहितन लाई दीन जस होरी। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी दोहावली में राम के होली खेलने के बारे में लिखा है
खेलत फागु अवधपति अनुज सखा सब संग, बरषि सुमन सुर निरखहि शोभा अमित अनंग। हिंदी काव्य में होली की बात आगे बढ़ाने के पहले YouTube के चैनल दिवाकर निगम पर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लाइसेंस रीयूज अलाउड में उपलब्ध सुंदर होली गीत मालिनी अवस्थी जी से सुन लीजिए। भारत की चित्रकला में होली पर अनेक चित्र हैं। यहां पर आप विक्टोरिया मेलबोर्न की नेशनल गैलरी में प्रदर्शित महाराणा जगत सिंह द्वारा होली खेलने का चित्र देख सकते हैं। सूरदास ने होली के अनेक शब्द चित्र बनाए हैं। ये पद देखिए, हरि संग खेलती हैं सब भाग, यह मिस करति प्रकट गोपी और अंतर कव अनुराग, सारी पहिर सुरंग कसी कछुक काजर दय दय नैन, बनी बनी निकसी निकसी भई ठाड़ी, सुनि माधव के बैन, डफ बंसुरी रुंझ अरु महुआरी, बाजत ताल मृदंग। तो आइए सुनते हैं YouTube के चैनल पुष्टिवृंद पर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लाइसेंस रीयूज अलाउड में उपलब्ध कृष्णदास नायक, राणा वोहरा और मौसम मालका के द्वारा गाया गया ये सुंदर होली का भजन। फाग खेलन बरसाने आए हैं नटवर नंद किशोर, फाग खेलन बरसाने आए हैं नटवर नंद किशोर, फाग खेलन बरसाने आए हैं नटवर नंद किशोर, फाग खेलन बरसाने आए हैं नटवर नंद किशोर। ढोल मृदंग बजाए हैं बंसी की घन घोर, फाग खेलन बरसाने आए हैं नटवर नंद किशोर, फाग खेलन बरसाने आए हैं नटवर नंद किशोर। न केवल राजपूत चित्रकला में बल्कि मुगल चित्रकला में भी होली के चित्रों की बहुतायत है। यहाँ पर आप ऑस्ट्रेलिया की नेशनल गैलरी में प्रदर्शित चित्र देख सकते हैं जिसमें बादशाह जहांगीर को हरम की स्त्रियों के साथ होली खेलते दिखाया गया है। आईने अकबरी के मुताबिक होली की तैयारी महीनों पहले ही शुरू हो जाती थी। महल के अंदर केसर और गुड़हल के बने प्राकृतिक रंग तैयार किए जाते थे। जहांगीर के राज में महफिलें होली मनाई जाती थी। शाही दरबार में संगीत और नृत्य की महफिल होती थी। शाहजहां के राज में होली को ईद गुलाबी के नाम से जाना जाता था
औरंगजेब होली नहीं मनाता था, परंतु शाइस्ता खान जैसे उसके अमीर और सेनापति होली मनाते रहे। आखिरी मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर होली के शौकीन थे। प्रेम दीवानी मीराबाई का इससे बढ़कर क्या सौभाग्य हो सकता है कि वे कृष्ण के साथ होली खेलें। मीरा का यह पद देखिए जिसमें वो श्याम के संग होली खेलने की बात कर रही हैं। होली खेलिया श्याम संग रंग सू भरी री, उड़त गुलाल लाल बादला रो रंग लाल, पिचका उड़ावा रंग रंग री झरी री, चोवा चंदन अर गजा माँ केसर रो गागर भरी री, मीरा दासी गिरधर नागर चेरी चरण धरी री। और अब सुनिए मीरा का ये सुंदर होली गीत लता मंगेशकर की आवाज में। केणु संग खेलूं होली, केणु संग खेलूं होली, पिया त्यज गए हैं अकेली, केणु संग खेलूं होली, पिया त्यज गए संग खेलूं होली, पिया त्यज गए हैं अकेली, किणु संग खेलूं होली। कवि पद्माकर ने इस सवैये में होली का कितना सुंदर चित्रण किया है। फागु की भीर अभीरन में गही, गोविंद ले गई भीतर गोरी, भाई करी मन की पद्माकर, ऊपर नाई अबीर की झोरी, छीन पितंबर कम्मर ते, सुविदा के दई मीण कपोलन रोरी, नैन नचाई कहो मुस्काई लला, फिर आइयो खेलन होरी। अभीरों या ग्वालों की भीड़ में होली खेलते बाल कृष्ण को गोपी अपने घर के भीतर ले जाती है और वहां उनके ऊपर अबीर की झोली उलट देती है और अपने मन की कर लेती है। कृष्ण की कमर से उनका पीतांबर तक खोल देती है और फिर गालों में रोली मलकर और नैनों को नचाकर मुस्कुराते हुए कहती है कि लला दोबारा फिर से होली खेलने आना। रसखान के इस सवैये में एक नवयुवती के होली खेलने का चित्र देखिए। वो सुकुमारी आनंद की उठान में अपनी मुट्ठी में लाल गुलाब तान कर चपल गति से चलती है। बाएं हाथ से घूंघट की ओट किए है और तीखे नयन बाण से करारी चोट करती है। अपने पैरों से बिजलियों को मसल कर आई है, पर अब सयानों के झुंड से टकरा गई है जो उसको मींजना चाहते हैं, पर वो हाथ नहीं आती। वे बस हाथ मींजते हुए सुखपूर्वक सकुचाते ही रह जाते हैं। गोरी बाल थोरी वैस लाल पे गुलाल मूठी, तानी कै चपल चली आनंद उठान सो, वाए पानी घूंघट की गहनी चहनी ओट, चोटन करती अति तीखे नैन बान सो, कोटि दामिनीन के दलन दली मली पाए, दाए जीत आई झुंड मिली है सयान सो, मीण वे के लेखे कर मीण वाई हाथ लाग्यो, सोन लगी हाथ रहे सकुची सुखान सो। कवि घनानंद ने होली पर अनेकों छंद रचे हैं। इस छंद में कवि कह रहा है कि उसकी अपनी प्रेयसी सुजान तो होली के दिनों में भी केवल पिचकारी ही लिए रहती है, जबकि कवि के पास तो आंसुओं की नदी है।
सुजान अपने शरीर में पीलापन लाने के लिए केसर और हल्दी लगाती है, लेकिन उसके विछोह में कवि के शरीर में खून की कमी से ही पीलापन आ जाता है। कहाँ एतो पानिप बिचारी पिचकारी धरे, आंसू नदी नैनन उमंगिए रहती है। कहाँ ऐसी रांचनी हरद केसु केसर में, जैसी पियराए गात पगिए रहती है। अब आप YouTube के चैनल द फोक स्टूडियो पर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लाइसेंस यूज अलाउड में उपलब्ध मैथिली ठाकुर की आवाज में यह प्रसिद्ध होली गीत सुनिए। होरी रे रसिया आज विरज में, होरी रे रसिया आज विरज में, होरी रे रसिया आज विरज में, होरी रे रसिया, होरी रे बर जोरी रे रसिया, होरी रे बर जोरी रे रसिया आज विरज में, होली रे रसिया आज विरज में, होली रे रसिया। घर घर से ब्रज बनिता आई, घर घर से ब्रज बनिता आई, घर घर से ब्रज बनिता आई, घर घर से ब्रज बनिता आई। कोई श्यामल कोई गोरी रे रसिया, कोई श्यामल कोई गोरी रे रसिया आज विरज में, होली रे रसिया आज विरज में, होली रे रसिया। इतते आए कुंवर कन्हाई, इतते आए कुंवर कन्हाई, इतते आए कुंवर कन्हाई, उतते आई राधा गोरी रे रसिया, उतते आई राधा गोरी रे रसिया आज विरज में, होली रे रसिया आज। श्रृंगार रस के विख्यात कवि बिहारी लाल के होली पर ये दोहे देखिए। उड़ गुलाल घूंगर भई तनि रहो लाल बितान, चौरी चारु निकुंजन में ब्याह फाग सुखदान। फूलन के सिर सेहरा फाग रंग रंगे बेस, भावर ही में दौड़ते लय गाति सुलभ सुदेश। भीड़ों केसर रंग सू लगे अरुण पट पीत, डाले चाचा चौक में गही बहिया दो मीत। रच्यो रंगीली रैन में होरी के बिच ब्याह, बनी बिहारन रसमयी रसिक बिहारी नाह। तो चलिए मैं आपको YouTube के चैनल इंद्राणी मुखर्जी पर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लाइसेंस यूज अलाउड में उपलब्ध होरी अखियां रंग डाली का एक अंश सुना रहा हूं, सुनिए। भारतीय चित्रकला में दक्षिण भारत में भी होली खेलने के सुंदर चित्र हैं। यहाँ पर दिल्ली के नेशनल म्यूजियम में रखा हैदराबाद में होली खेलते हुए एक शहजादे का चित्र मैं आपको दिखा रहा हूँ। आधुनिक हिंदी कविता में भी होली के रंग घुले हुए हैं। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला भी होली के रंगों से अछूते नहीं थे। वे लिखते हैं,
होली है भाई, होली है, मौज मस्ती की होली है, रंगों से भरा ये त्योहार, बच्चों की टोली रंग लगाने आई है, बुरा न मानो होली है। खड़ी बोली के पहले कवि माने जाने वाले राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त ने भी होली पर लिखा है। जो कुछ होनी थी सब होली, धूल उड़ी या रंग उड़ा है, हाथ रही अब कोरी झोली, आंखों में सरसों फूली है, सजी टेसुओं की है टोली, पीली पड़ी अपत भारत भू, फिर भी नहीं तनिक तू डोली। और हरिवंश राय बच्चन जी की ये कविता भी देखिए। तुम अपने रंग में रंग लो तो होली है, देखी मैंने बहुत दिनों तक दुनिया की रंगीनी, किंतु रही कोरी की कोरी मेरी चादर झीनी, तन के तार छुए बहुतों ने, मन का तार न भीगा, तुम अपने रंग में रंग लो तो होली है। भारतीय साहित्य में होली की बात उर्दू शायरी में होली के बिना पूरी नहीं हो सकती। मैं आपको होली पर कुछ बहुत अच्छे उर्दू भाषा के शेर सुना रहा हूं। नासिर अमरोहवी ने कहा, तेरे गालों पे जब गुलाल लगा, ये जहां मुझको लाल लाल लगा। इमाम बख्श नासिक कहते हैं, गैर से खेली है होली यार ने, डाले मुझ पर दीदाए खूं बार बार। और अमीर कजलबाश का शेर है, मैं दूर था तो अपने ही चेहरे पे मल लिया, इस जिंदगी में हाथ में जितना गुलाल था। होली पर नजीर अकबराबादी की मशहूर नज्म का एक हिस्सा मैं आपको सुना रहा हूं, सुनिए और मुझे विदा दीजिए। आप सबको एक बार फिर होली मुबारक। नमस्कार। जब फागुन रंग झमकते हों, तब देख बहारे होली की, तब देख बहारे होली की। जब फागुन रंग झमकते, परियों के रंग दमकते हों, खून शीशे जाम छलकते हों, महबूब नशे में छकते हों। जब फागुन रंग झमकते हों, जब फागुन रंग झमकते हों। नाच रंगीली परियों का, कुछ भीगी ताने होली की, कुछ तबले खड़के रंग भरे, कुछ घुंघरू ताल छनकते हों। जब फागुन रंग झमकते हों, जब फागुन रंग झमकते हों। और हाथों में पिचकारी हो, उस रंग भरी पिचकारी को अंगिया पर तक कर मारी हो। सीनों से रंग ढलकते हों, तब देख बहारे
झमकते हूँ तब देख बहारे होली की, तब देख बहारे होली की, जब फागुन रंग झमकते हो, जब फागुन रंग झमक